Panchayati Raj institution nowadays area of question and ambitions. There are so many questions arise here. A role of Panchayati Raj earlier and role of Panchayati Raj nowadays. Actually Panchayati Raj, organization of Panchayati Raj is the central point for the constitution framers. In Article 40, there is a provision of organization of Panchayati Raj, and it was the original idea of Mahatma Gandhi. Article 40 comes under DPSP, Directive Principle of State Policies, which are not justifiable and which are not enforceable by any court of India. That is why in 1959, as you know, according to on the recommendation of Balwant Rai Mehta Committee, in 1959 October 2, Panchayati Raj organized and firstly started from Rajasthan Nagaur. It was earlier tradition of Panchayati Raj. Actually in India, it started during Chola period. Panchayati Raj, not like as modern days Panchayati Raj, but old format of Panchayati Raj, because Chola administration decentralized governance at the villages. It was the story. But in modern, in colonial period, actually first time Lord Ripon started local self-governance reforms in 1881, as you know, according to modern history. But it was colonial period, all the reforms, because of a settled goal of exploitation of Indians and plundering Indian wealth, so not empowering Indian people. When India became independent, then Constituent Assembly took it a central point for the India's development, because at that time, after the independence, more than 90% India was dominated by villages. That is why India is known as country of villages. During the independence, more than 90% Indian territory belonged to villages. Nowadays, paradigm shift, we are moving towards cities, and number of rural people and villages has been declined, isn't it, rapidly. But at that time when India got freedom, scenario was different. More than 90% people were living in the villages. That was the different story. So without strengthening villages, without decentralizing governance in the hands of villagers, we could not imagine a strengthening and evolution of democracy, isn't it? And that is why during the Constituent Assembly, it was the central point of debate and discussion, how to enlarge, how to implement Panchayati Raj institutions at the grassroot level. A biggest leader, if you say that, it would not be wrong if you say that Balwant Rai Mehta was pioneer of Panchayati Raj in India, Panchayati Raj institution in India. In 1927, there was a Prajamandal Andolan of the provincial states. It is historical point of view, not directly related to topic of Panchayati Raj. I am giving you background of the Panchayati Raj story. So Balwant Rai Mehta was leader of Prajamandal Andolan, oppose of princely states against princely states monarchs. It was the Andolan of movement of Prajamandal, as you know, according to Indian modern history, Prajamandal Andolan. So Balwant Rai Mehta was leader of Prajamandal Andolan, and when India became independent, he had ideology to strengthen villages. He had a broad roadmap to strengthen villages, and that is why Pandit Jawaharlal Nehru, as a first Prime Minister of India, he transferred baton to the, because he was torch bearer, so he transferred baton
Like as in the game of running, racing, we transferred baton from one person to another person. So Jawaharlal Nehru transferred baton of local self-governance ideology to Balwant Rai Mehta and constituted a committee in 1957. Balwant Rai Mehta committee suggested three-tier Panchayati Raj institutions, and on his recommendation in 1959, three-tier system organized from Nagaur, Rajasthan. But if you see evolution of Panchayati Raj system, actually constitutional validity came after the 73rd constitutional amendment in 1992. However, earlier committees after the Balwant Rai Mehta committee, like as Ashok Mehta committee, L.M. Singhvi committee, Santhanam committee, and so many committees recommended strengthening of grassroots democracy through Panchayati Raj institutions and municipalities. But ultimately, it was result of 73rd constitutional amendment in 1992 when it made mandatory to hold election in the states, and Panchayati Raj, three-tier Panchayati Raj was made compulsory for the states which have population more than 20 lakhs. कहीं सुना है ऐसा? पंचायती राज नियम के हिसाब से ये कहा गया कि 20 लाख से अधिक जनसंख्या होनी चाहिए, 20 लाख या उससे ऊपर होनी चाहिए, जैसा कि हम फैक्चुअल पॉइंट में जानते हैं, उससे अधिक जनसंख्या होनी चाहिए तभी वहाँ पे पंचायती राज थ्री टीयर में होगा, नहीं तो वहाँ दो ही टायर में चलेगा। जैसे एक एग्जाम्पल हो, सिक्किम में 6 लाख की आबादी है, तो वहाँ पे ये थ्री टीयर सिस्टम नहीं चलेगा। तो पंचायती राज का ये पता लग गया। अब इसमें जो सवाल पूछे गए हैं कि हाउ पंचायती राज स्ट्रेंथन डेमोक्रेसी, एक्चुअली पंचायती राज को अगर हम डिबेट के रूप में देखें तो पंचायती राज क्या करता है, देखो डेमोक्रेसी किस पे बेस्ड होती है, डेमोक्रेसी इज बेस्ड ऑन इलेक्शंस एंड पब्लिक ओपिनियंस, एंड पंचायती राज रीचिंग आउट टू द कॉमन पीपल, दोज हु आर स्टेइंग इन विलेजेस, एंड पंचायती राज इज अ स्ट्रांग मीडियम टू गिव ओपिनियन बाई द कॉमन पीपल अगेंस्ट द गवर्नमेंट विल। इफ गवर्नमेंट इज ट्राइंग टू रीच आउट टू द पीपल, कॉमन पीपल, देन पंचायती राज विल बी अ ब्रिज बिटवीन गवर्नमेंट एंड पीपल। क्यों? गॉट इट? आ रही है बात समझ में? तो इट इज वेरी क्लियर कि यहाँ पे जितने भी सवाल मैंने खड़े किए हैं कि क्या वो विमेन एम्पावरमेंट कर पा रहा है, क्या पंचायती राज ने जो डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथन करने की बात की थी क्या वो गोल पूरे हो रहे हैं, क्या पंचायती राज केवल दिखावे की चीज़ रह गई है, क्या पंचायती राज वो काम कर पा रही है जो संविधान ने उसे दिया है, कहीं वाइट एलिफेंट मैंने वो केवल दिखावे वाला है ना, वाइट एलिफेंट मतलब केवल दिखावे का काम तो नहीं कर रहा है, क्या ग्रास रूट लेवल की डेमोक्रेसी को उसने स्ट्रेंथन किया है, इसकी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी कब से स्टार्ट हुई। तो देखो पहले तो केवल नाम मात्र का था, इट वॉज ओरिजिनल फॉर द नेम सेक इन आर्टिकल 40, एंड DPSP इज अ प्रोविजन, इट इज द डायरेक्टिव बाई कॉन्स्टिट्यूशन टू द स्टेट, वेन एवर इट विल बी पॉसिबल स्टेट शुड रेप्लीकेट इट इन देयर प्रोविजन्स। DPSP तो यही है ना, कि जब राज्य के पास ऐसी सामर्थ्य हो तो नियमों को लागू कर ले, यही है ना, तो DPSP में ये प्रोविजन बनाए गए। तो ओवरऑल एक सवाल बार बार पूछा गया है 2013 से लेके अभी तक के ट्रेंड में, एक सवाल बार बार है और वो है विमेन्स का रोल पंचायती राज में। इससे पता लगता है कि विमेन वाले पॉइंट को ज़्यादा फोकस करना चाहिए। कैसे? हमें एग्जामिनेशन का पैटर्न कैसे पता लगता है? अगर हमने ट्रेंड देख लिया 6-7 साल का, तो वी विल, देखो जो होशियार व्यक्ति है वो कम में अधिक आउटपुट दे देता है। और जैसे अब मान लो पंचायती राज का पूरा डॉक्यूमेंट निकाल लिया और बलवंत राय मेहता की ओरिजिनल कमिटी का रिपोर्ट ही पढ़ने लगे अर्जुन मेहता, और वो लोग खुश हो रहे हैं, ऊपर उनकी आत्मा खुश हो रही है कि बताओ कोई है अभी भी हमें पूछने वाला, अर्जुन सेन मेहता कमेटी की रिपोर्ट डाउनलोड करके पढ़ रहे हो, LM सिंघवी और संतानम कमेटी की रिपोर्ट उठा के पढ़ रहे हो। इट इज़ नॉट अ वाइज प्रिपरेशन स्ट्रैटजी। तो वाइज प्रिपरेशन स्ट्रैटजी क्या है?
कि जो पूछे वो पढ़ लो, इसको कहते हैं स्मार्ट स्टडी। नहीं तो यहाँ पे ये वाला मुद्दा दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इसको हैंडल कैसे करें, बड़ा सिंपल है। अगर आपको कुछ प्रोविजंस कॉन्स्टिट्यूशन के याद हैं और कुछ इधर उधर की बातें जोड़ना तोड़ना जानते हो तो कर लोगे। लेट्स हैव अ लुक हाउ टू फ्रेम क्वेश्चन ऑन द टॉपिक पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, वुड इट हेल्पफुल फॉर द स्ट्रेंथनिंग ऑफ डेमोक्रेसी, टू व्हाट एक्सटेंट इट इज एम्पावरिंग विमेन, बिकॉज वी जनरली सी विमेन्स आर इलेक्टेड बाई ग्राम सभाज एंड देयर हस्बेंड्स आर एक्चुअली डूइंग ऑल द फंक्शनिंग ऑफ द पंचायती राज। यही होता है ना, इवन वोट भी वैसे ही मांगे जाते हैं। कई बार तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि दोज वुमेन्स हु आर टेकिंग पार्ट इन द इलेक्शंस, देयर आइडेंटिटीज आर लैप्स्ड कंप्लीटली। उनको कोई पहचानता भी नहीं, कोई पूछ भी नहीं रहा है। वो जो हस्बैंड साहब हैं उन्हीं का नाम बड़े बड़े पोस्टर पे छपा हुआ है और लोग उन्हीं को कह रहे हैं कि यही वही है, जो भी हो पंचायती राज सदस्य हों या जो भी हो, है ना, अध्यक्ष जी हों, ब्लॉक प्रमुख हों, सब वही कह रहे हैं। और है कौन? वाइफ। और वाइफ कब आएगी? जब साइन करना होगा या कोई इंस्पेक्शन चल रहा है, कोई बड़ा अधिकारी आया हुआ है तो उसमें इंस्पेक्शन चला तो मीटिंग में बैठे रहेंगे, ऐसा ही होगा ना। लेकिन हस्बैंड भी होंगे साथ में और ये अधिकारी भी एक्सेप्ट कर रहे हैं, मतलब उनको भी कोई आपत्ति नहीं है कि अच्छा इसमें कहेंगे कि भाई ये हमारी वाइफ है तो इसमें क्या दिक्कत है, हम बैठे हुए हैं। बट टेक्निकली ऑल द डिसीजंस आर टेकन बाई मेल पार्टनर्स, है ना, ऐसा ही है। इवन जो सीटें रिजर्व हैं, क्रिटिकल अप्रोच में देखो तो दो सीट्स विच आर रिजर्व इन द पंचायती राज ऑल्सो इन्फ्लुएंस्ड बाई इन्फ्लुएंशियल क्लासेस इन द विलेजेस। जैसे मान लो SC ST माइनॉरिटी के लिए सीट रिजर्व है, विमेंस के लिए से, हाँ, तो वो कहेंगे कि मैं अपना वाला SC ST अपने ही खेतों का व्यक्ति, अपने ही नौकर को चुनाव में खड़ा कर दिया। हाँ, बस कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी और ठीक है, और पता लगे कि जो उसका वो अध्यक्ष चुना गया है, जो भी सदस्य चुना गया है, वार्ड मेंबर चुना गया, वो आके रोज पैर छूता है या उन्हीं के घर में काम करने वाला व्यक्ति है, तो फिर उसी को कह रहे हैं कि यही है पंचायत का सदस्य, यही है ब्लॉक प्रमुख, यही है जिला परिषद सदस्य। कई बार ऐसा हुआ है, इट्स अ रियलिटी। तो इसी को लेकर थोड़े से सवाल खड़े किए जाते हैं। पंचायती राज इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि पंचायती राज नाउडेज बिकम टूल ऑफ ऑल दी स्कीम्स एंड प्रोग्राम्स ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट एंड सेंट्रल गवर्नमेंट, सो हाई प्रोबेबिलिटी ऑफ करप्शन। भाई देखो, सारी योजनाएं तो पंचायती राज के माध्यम से ही जा रही हैं। खून खराबा भी सबसे अधिक वॉयलेंट है जबकि नॉन पॉलिटिकल इलेक्शन है, जैसा कि हम जानते हैं। इलेक्शन एट द पंचायती लेवल इज नॉन पॉलिटिकल नेचर, बट मैक्सिमम वायलेंस वी हैव सीन टिल येट। और सबसे अधिक इलेक्शन वेस्ट बंगाल में दिखाई देगा, उत्तर प्रदेश बिहार में भी दिखाई देता है, है ना, वायलेंस। और उत्तर प्रदेश जब चारों ओर वायलेंस हो जाता है उसको देख के वायलेंस करता है, ये खास बात है, वेट एंड वॉच के ऊपर काम करता है। जब सब जगह थोड़ा बुझने वाला होगा तो वहां से लॉ जला दी जाएगी और वहां से पहुंच जाएगा बिहार। तो ये इतने सेंसिबल स्टेट्स हैं। देखो पहले लोगों ने समझा, लेट से समझ में आया या जो भी हो, पहले लोगों ने समझा, देखा, जब इधर की थोड़ी हवा कमजोर हुई तो उत्तर प्रदेश में पागल हुए जा रहे हैं लोग, समझ नहीं आ रहा है कि कैसे करें। खैर, अब मैं अगर इसे फ्रेम करूं तो हम विमेन्स वाले मुद्दे को सबसे पहले फ्रेम करते हैं क्योंकि ये बहुत पूछता है, विमेन एम्पावरमेंट। मतलब ये सोचो कि 4-5 बार पूछा गया है, 2013 से देखें तो एटलीस्ट 3-4 बार तो पूछा ही गया है कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में, तो इसका लगता है कि ये ज़्यादा महत्वपूर्ण। 2013 का एक बेंचमार्क है, इन ईयर ऑफ 2013 UPSC हैज चेंज्ड होल पैटर्न ऑफ एग्जामिनेशन, स्मॉल क्वेश्चंस आस्क्ड फ्रॉम देयर, छोटे छोटे प्रश्न आने लगे, तो वो एक बेंचमार्क हो गया। पीछे जो पूछा गया वो तो मतलब एक ट्रेंड के लिए देख सकते हो लेकिन उतना ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है। ट्रेंड वही 5-6-7 साल होते हैं ना, 13 से लेकर 19 तक एक लंबा समय हो गया, नहीं 8 साल तो हो ही गया।
8 साल बहुत होते हैं, अब ये नहीं कि 1979 में चले गए और कोठारी समिति की रिपोर्ट जब लागू हुई थी तब से पेपर देख रहे हो, उसका कोई मतलब नहीं होगा, कोई ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिलेगा। क्योंकि पहले जो क्वेश्चन बनते थे ना, एग्जामिनर ध्यान देता था कि ये बड़ा बड़ा सा लिखना है, तो वो ऐसे इश्यूज़ को चुनता था, ठीक है। लेकिन पुराने प्रश्नों को भी इसके ऊपर डील कर सकते हो, लेकिन हमें यहाँ पे तो वर्ड लिमिट को शॉर्ट करना होगा। बताओ इंट्रोडक्शन कैसे करें? ऑब्वियसली कौन सा आर्टिकल? आर्टिकल 40 से स्टार्ट करें? 243 से करते हैं ना, कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी। हाँ, 243 से करते हैं। तो 243 में क्या रिजर्वेशन कहाँ दिया गया है? रिजर्वेशन फॉर वुमेन एंड एससी एसटी एंड ये कहाँ दिया गया है? डी 243D एज आई स्टेटेड टू यू, बताया मैंने, दिखवा रखा है 243D। अब सीधे हम चले आए यहाँ पे रिजर्वेशन की बात की गई, और ये रिजर्वेशन किस नेचर का है? रिजर्वेशन टू ऑल लेवल्स ऑफ पंचायती राज, ये खास बात है, मतलब चेयरमैन से लेके और ब्लॉक से लेके पूरा ग्राम सभा तक। क्यों? टू ऑल लेवल्स ऑफ पंचायती राज, और ये रिजर्वेशन कैसा है? 1/3 रिजर्वेशन है, ठीक है, 1/3 रिजर्वेशन। अब ये तो हो गया, मैंने कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी बता दी, ठीक है, स्टार्ट के लिए एक ये पॉइंट हो गया। अब इसी में यहाँ इंट्रोडक्शन में पॉइंट नहीं देते हैं, जस्ट स्टार्ट योर आंसर विथ इंट्रोडक्शन एंड गिव कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल्स, ठीक है। एंड देन कोई रिसेंट का इश्यू, कुछ ऐसी बात जो बड़ा यूनिक सी लग रही हो, तो देखो उड़ीसा ने क्या किया है, उड़ीसा मेड इट कंपल्सरी इफ मेल मेंबर इज इलेक्टेड चेयरमैन देन इलेक्टेड चेयरमैन देन वाइस चेयरमैन मस्ट बी अ वुमेन। उड़ीसा ने एक प्रोविजन किया है कि वुमेन क्या होगी, अकॉर्डिंग टू प्रोविजन ऑफ मैंडेटरी प्रोविजन ऑफ उड़ीसा गवर्नमेंट, बिकॉज पंचायती राज इज अ सब्जेक्ट ऑफ स्टेट गवर्नमेंट, रिमेंबर इट, ये स्टेट लिस्ट का इश्यू है, समझ रहे हो? PRIs is a issue of stateless. So here is higher influence of states. So Odisha made it compulsory if a male member elected as a chairman, then women member must be, or it is compulsory to make women member as a vice chairman. ठीक है, ये उड़ीसा में बना दिया गया। तो clear है, ऐसा दिख गया है। तीसरी बात जो जरूरी है वो आपको रियलिटी चेक बताने के लिए होगा इसी आंसर में। देखो इंट्रोडक्शन का मतलब क्या होता है कि आप ये बता रहे हो कि जैसे मैंने कहा था कि डोंट गो अवे फ्रॉम द रियलिटीज, डोंट बिहेव लाइक एज ऑस्ट्रिच, मतलब शुतुरमुर्ग जैसा मत बिहेव करो कि वो खतरों को देख के अपना सर झुका लेता है। जस्ट डू रियलिटी चेक। अब रियलिटी चेक में क्या करोगे कि रियलिटी चेक ये है कि हाउएवर इन द पैट्रियार्कल सोसाइटी ऑफ इंडिया एक्चुअल पावर शेयरिंग is a challenging task। भारत जैसे पितृसत्तात्मक समाज में बराबर की भागीदारी एक चुनौतीपूर्ण कार्य है। क्यों?
It is a challenging task in Indian patriarchal society, which is since this century a patriarchal society. So it's not easy to empower women completely due to patriarchal mindset. तो एक रियलिटी चेक भी हो गया कि ऐसा नहीं काम नहीं हुए हैं और कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन भी है लेकिन ठीक है समझ गए। अब ये तो हमारा एक इंट्रोडक्शन जैसा हो गया। इंट्रोडक्शन किसे कहते हैं कि आपको एग्जामिनर को ये बता देना है कि आप किस डायरेक्शन में आंसर को लिखने वाले हो। इंट्रोडक्शन यही होता है ना जैसा हाँ ट्रेलर जैसा होता है बस उसको समझो मूवी का ट्रेलर कैसे उसमें पूरी कहानी समझ में आ जाती है लमसम की है क्या। जिसमें कहानी नहीं होगी वो पता लग जाएगा कि उसमें कुछ है नहीं लेकिन देखा नहीं सारे बढ़िया बढ़िया वाले सीन इंट्रोडक्शन या ट्रेलर में रख देते हैं। ये बढ़िया बढ़िया वाला सीन आपने रख दिया। एग्जामिनर को ये पता लगना चाहिए कि यू आर थिंकिंग एंड कोरिलेटिंग कॉन्सेप्ट्स। आपको एक्चुअल पॉइंट पता है ठीक है। अब सवाल ये है कि वी हैव वैलिड क्वेश्चन कि अगर ये स्थिति है तो हम इसका लिखेंगे कि एक्चुअल में क्या है और इसके ऊपर आरोप क्या लगा हुआ है। तो पहले तो ये लिखेंगे कि वेमेन एम्पावरमेंट चैलेंजिंग क्यों है। मेन बॉडी में चलें मेन बॉडी में चलते हैं मेन बॉडी में लिखते हैं कि 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट ने क्या कर दिया PRIs को कंपल्सरी कर दिया। क्यों? इट मेड इट कंपल्सरी देयरफोर अ रिजर्वेशन केम। इसी की वजह से रिजर्वेशन मिला था। 73rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट मेड इट कंपल्सरी देयरफोर रिजर्वेशन केम। India has been gone through या is going through भी लिख सकते हो। India is going through an unprecedented अप्रत्याशित इकोनॉमिक ग्रोथ। इंडिया इज गोइंग थ्रू एन अनप्रेसिडेंटेड इकोनॉमिक ग्रोथ एट द सेम टाइम इंटेंसिफाइंग deterioration खराब होना at the same time intensifying deterioration of women's condition is a alarming situation। देखो भारत क्या है कि भारत कंट्रास्ट में जा रहा है। अमेंडमेंट हुए हैं और अप्रत्याशित इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है लेकिन इसी दौर में औरतों के साथ एक तरीके से गैर बराबरी का जो व्यवहार है वो भी बढ़ा है। नहीं ठीक है समझ में आ रहा है। अब लिखोगे कि रिजर्वेशन इज वेरी क्रिटिकल टू ब्रिंग देम इन मेन स्ट्रीम ऑफ राइट्स। क्यों? रिजर्वेशन बहुत क्रिटिकल है क्योंकि उनको बहुत लंबे समय तक काट के रखा गया है। तो रिजर्वेशन क्या है? 1/3 रिजर्वेशन इज क्रिटिकल या इसेंशियल। 1/3 रिजर्वेशन इज इसेंशियल to bring them
in mainstream. However, socio-economic and cultural equality also are required. हमने ये भी लिख दिया, हमने लिख दिया कि जो रिजर्वेशन है 1/3 वह मुख्य धारा में लाने के लिए अनिवार्य है, हालांकि इसके साथ ही साथ सोशियो इकोनॉमिक, सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक समानता भी चाहिए. ठीक है, क्लियर है. अब हम ये लिखते हैं, अब हमारे सामने दो बातें हैं. वी हैव टू पॉइंट्स टू डिनोट हियर. वन इज एक इन फेवर और एक अगेंस्ट में चैलेंज लिखेंगे. ठीक है, कि इसको रियलाइज करने के चैलेंज क्या है. चैलेंजेस टू रियलाइज विमेन एम्पावरमेंट थ्रू PRIs. इसके चैलेंजेस क्या हैं? तो एक और तो चैलेंज क्या दिखेगा, एक तो ऐसा दिखेगा कि पैट्रियार्कल डोमिनेंस. क्यों पैट्रियार्कल डोमिनेंस है? ट्रेडिशनल सोसाइटी है, ट्रेडिशनल, जैसे पुराने जमाने के नियम कानून चल रहे हैं ना, पर्दा प्रथा और ये सब है ना, ट्रेडिशनल सोशल नॉर्म्स, परंपरागत सामाजिक नियम, ट्रेडिशनल सोशल नॉर्म्स, लेसर इकोनॉमिक डिपेंडेबिलिटी या नेग्लिजिबल लिखेंगे. महिलाएं आर्थिक रूप से निर्भर नहीं है, इसलिए वो पति के ऊपर निर्भर है. नेग्लिजिबल इकोनॉमिक इंडिपेंडेंसी ऑफ रूरल वुमेन्स. क्यों? यह है ना चैलेंज, आर्थिक रूप से वो निर्भर नहीं है. नेक्स्ट, डिस्कनेक्शन फ्रॉम सोसाइटी एंड इलिटरेसी, ये भी तो समस्या है ना. डिस्कनेक्ट फ्रॉम सोसाइटी. अच्छा, किसी को सोसाइटी में बातचीत करने का अनुभव ना हो तो वो अपने को ऐसा नहीं कि उसको थोड़ा शेम जैसा लगेगा फ्रैंक होने में. क्यों? दोज हु आर रूरल वीमेन्स, दे आर नॉट फ्रैंक टू कोऑपरेट विथ समवन एल्स. जो ग्रामीण महिलाएं हैं वो देखो, भले आपस में पूरा गांव लड़के सर पे उठा ले, लेकिन अगर कहीं समाज में बात करने की बारी आएगी देन नहीं, जबान नहीं निकलती है, क्योंकि आदत नहीं है. और वही कोई शहर में रह जाए वही औरत, हाँ कुछ दिन में वो बस चांदनी चौक, फिर नोएडा, फिर उसको सब पता है. देखा होगा आपने कि दोस हु केम फ्रॉम विलेजेस एंड दे नो एवरीथिंग. मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ कि जो सीधे एकदम गांव से आए और उनको चांदी चौक में एक एक दुकान का पता है, वो बता देंगे. इट्स उनको पूरी या जैसे कोई मॉल होगी उसमें पता है कौन सी जो फ्लोर है वहाँ पे सामान सस्ता मिलता है. तो ये कैसे हुआ, ये कॉन्फिडेंस कहाँ से आया? उनको बस नंबर तक पता है कौन सी बस कहाँ जा रही है. हाँ ठीक है, क्योंकि सोसाइटी चेंज हुई तो धीरे धीरे अपने से काम करना पड़ा, तो कॉन्फिडेंस आ गया. फिर पेरेंट्स मीटिंग में पहले जो महिलाएं होती थी वो अकेले नहीं जाती थी, बट नाउअडेज दोज हु केम फ्रॉम विलेजेस दे आर अटेंडिंग इंडिपेंडेंटली पेरेंट्स मीटिंग. अरे लेकिन फिर भी वो विजय राज जैसा व्यवहार करते हैं. हाँ. रन मूवी का देखा है जो आधे वैसा ही व्यवहार करते हैं, मैंने वो मानने के लिए तैयार नहीं है कि हमें नहीं आता है. नहीं. वो दिखाएंगे जरूर कि उन्होंने पूरी दुनिया देख रखी है. खैर, मानने का भी तो है ना, एक्सेप्टेंस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट.
Like as whenever you accept that, it is not good for me. Like as if you accept that randomly roaming from one place to another place without any objective is not good for me and I accept it, then you will go away from that bad habit. If you accept that liquor consumption is bad for my health, smoking is bad for my health, then you must leave these bad habits. Acceptance बहुत जरूरी है. कोई ये कह लेना आपसे, कोई कहेगा कि पढ़ाई नहीं हो रही है और आप ये कह दोगे कि हाँ मेरे से नहीं हो पा रही है, then you will start study. लेकिन आप ऐसे बोलोगे नहीं नहीं पढ़ते तो हैं, तुम कहाँ देखते हो, पढ़ते तो हैं हम, बस तुम्हारे जगने से पहले हम पढ़ लेते हैं और तुम्हारे सोने के बाद पढ़ते हैं, बाकी जब तक तुम रहोगे तब तक नहीं पढ़ते हैं. तो क्या कर रहे हो आप, डिनाइल मोड में आ गया हो. अपनी गलती, जैसे कोई गलती बता दे आपको, आप मान ही नहीं रहे हो कि आपकी गलती है, देन ये बात है. ठीक है, डिसकनेक्ट फ्रॉम सोसाइटी. ठीक है, नेक्स्ट इज और क्या लिख सकते हैं, हाँ इलिटरेसी लिख लेते हैं. इलिटरेसी ये भी एक चीज़ है, निरक्षरता दिखाई दे रही है. ठीक है, ये भी तो उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ पाता है. फिर एक और समस्या है, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है. जैसे कोई सुविधा लेना चाहे, जैसे जानकारी कैसे बढ़ती है, इंटरनेट के थ्रू, टीवी के थ्रू, लाइट आ नहीं रही है, शहर तक आने जाने की रोड खराब है, तो आपको कोई भी काम के लिए मेल मेंबर का हेल्प लेना होगा. हॉस्पिटल दूर दूर है, तो ये भी उससे क्या होता है, डिपेंडेबिलिटी बढ़ती जाती है. वेन एवर यू टेक हेल्प फ्रॉम समवन एल्स, देन योर डिपेंडेबिलिटी ऑलवेज बी फॉर दैट पर्सन, यू विल ऑलवेज बी लुकिंग फॉर दैट पर्सन. आपकी डिपेंडेबिलिटी बहुत बढ़ गई है आपके ऊपर. ठीक है, और यहाँ से बाहर निकल के समोसा भी खाना है ना, तो आप उसी को ढूंढ रहे हो, भले 50 मीटर की दूरी है. यू आर लुकिंग फॉर दैट पर्सन कि जल्दी से दिखे और उससे तुरंत इशारा करके मंगाए कि लेके आओ. डिपेंडेबिलिटी बढ़ी ना ऐसी, तो यहाँ क्या हो रहा है, वीक इंफ्रास्ट्रक्चर क्या करता है, इंक्रीजेस, लिख भी दोगे, इंक्रीजेस डिपेंडेबिलिटी. वीक इंफ्रास्ट्रक्चर increases dependability. I'm giving you example. Those who came from Bihar, UP, Madhya Pradesh, Rajasthan, in terms of infrastructure, they are economically and infrastructure and security concerns are there in these states. And those who came from here, दे कैन रोम टिल द नाइट, 12 PM, 11 PM, है ना, पार्टी करते हैं बच्चे, घूमते फिरते हैं. इज इट पॉसिबल इन देयर होम टाउन्स? नहीं. सवाल, लड़के सुरक्षित नहीं है, तो ये हालत. तो वीक इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रीजेस डिपेंडेबिलिटी, है ना, तो ये दिखाई दे रहा है. और रीजन क्या दिखाई दे रहा है, और क्या चैलेंज है, जो देखो लेजिस्लेटिव सपोर्ट कम है, लेजिस्लेचर में और संसद में तो है नहीं 1/3 रिजर्वेशन, तो डिस्कनेक्ट हो गया ना. फिर तो आप कह रहे हो कि लोअर ग्राउंड पे 1/3 कर देंगे और ऊपर जब मेल ही रहेंगे तो फायदा क्या होगा फिर. लाइक एज आई एम गिविंग यू एग्जांपल, इफ यू आर रिक्रूटिंग कॉन्स्टेबल्स एंड होम गार्ड एज अ विमेन्स एंड ऑल हायर ऑफिशियल्स आर मेल, देन इट वुड नॉट बी कोऑपरेटिव. नहीं लग रहा है, समझ ही नहीं पाएगा वो, कनेक्शन डिसकनेक्शन हो गया क्यों. तो यहां पे लिखोगे कि क्या हो जाएगा, हाँ एक जो एक लेजिस्लेटिव सपोर्ट भी चाहिए, तो इसके लिए क्या करना होगा, लैक ऑफ लेजिस्लेटिव एनवायरमेंट टू एम्पावर विमेन. जैसे मैं कहूं कि अगर मान लो संसद में बहस हो रही है कि महिलाओं को अधिक अधिकार मिलने चाहिए, तो वो महिला सदस्य ज्यादा बेहतर तरीके से समझ सकती है ना कि पुरुष सदस्य समझ सकता है. ठीक है, इफ यू हैव प्रॉब्लम देन सर्टेन कंसर्न्ड कम्युनिटीज विल अंडरस्टैंड योर ग्रीवांस, नो वन एल्स.
जैसे मैं कहूँ कि रिक्शा पुलर को दिक्कत है, तो रिक्शा पुलर बेहतर जान रहा है कि उसको क्या दिक्कत है, हम तो बस देख के ही जान रहे हैं ना। ठीक है, तो ये हो गया, ये एक दिक्कत है। और क्या समस्या है? ऑफिशियल्स आर नॉट कोऑपरेटिव विथ विमेन मेंबर्स। जो ऑफिसर्स हैं वो विमेन मेंबर्स को ज्यादा महत्व नहीं देते। जैसे मान लो कोई वीडियो भी होगा ना, तो किसको बुलाएगा? हाँ, वो तुरंत कहेगा कि उनको बोल देना, अध्यक्ष जी को या जो भी है ना। और ऐसा वो बोलेगा ही नहीं। अगर अधिकारी इस जिद पे आ जाए और ये कहे कि नहीं, विमेन्स मेंबर्स पार्टिसिपेशन इज कंपल्सरी, और मैं केवल उन्हीं से बात करूंगा जो पदाधिकारी हैं, कुछ अधिकारी करते हैं, तो अब धीरे धीरे, कई बार हुआ है कि दोज विमेन सिलेक्टेड एज ग्राम प्रधान पंचायत मेंबर्स एंड आफ्टर कंपल्सरी नॉर्म्स सेटल्ड बाई न्यू ऑफिशियल्स, देन विमेन्स मेंबर्स एक्सपोज टू सोसाइटी एंड देन विल इवॉल्व देमसेल्व। वो धीरे धीरे मजबूरी में ही सही, जब सोसाइटी में बैठने लगी तो कई बार उनका हस्बैंड और वाइफ में लड़ाई हो गया अधिकारों को लेकर। हुआ है ऐसा पंचायत में, हस्बैंड कह रहा है कि इनका ये काम होना चाहिए, विमेन कह रही है कि नहीं, हमने दूसरा सोच रखा। वो उसको सोचने से ही आपत्ति है, वो कह रहा है कि सोचना नहीं चाहिए तुम्हें, तो सोचने की जिम्मेदारी भगवान ने मुझे ही दे रखी है। तो यहाँ पे लैक ऑफ ऑफिशियल कोऑपरेशन, क्योंकि पंचायती राज में सीईओ डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का कौन है? डीएम है, एंड सीईओ ऑफ ब्लॉक वीडियो है, और एक लोकल लेवल पे भी वीडियो होता है, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर। लैक ऑफ ऑफिशियल सपोर्ट टू विमेन मेंबर्स, तो ये भी एक समस्या है। लैक ऑफ ऑफिशियल सपोर्ट टू विमेन मेंबर्स, तो हो गया ना ये चैलेंज। ठीक है, और भी ऐसे करके दो चार पांच चैलेंज, लेकिन हमारा सवाल ये है कि 150 वर्ड्स में कितना लिखोगे? आंसर खत्म भी तो करना है। ऐसे बहुत सारे चैलेंज आप लिख सकते हो। ये देखो, एक्सपीरियंस की बात है, इट इज़ नॉट ए बुकिश नॉलेज। योर एग्जामिनर इज ट्राइंग टू एक्सप्लोर योर इनोवेटिव एंड थिंकिंग कैपेबिलिटीज रैदर देन बुकिश नॉलेज। वो एग्जामिनर आपसे देखना चाहता है कि आप कितना सोच पाते हो, कितना कनेक्ट कर पाते हो, उसको आपके बुकिश नॉलेज से कुछ खास मतलब नहीं है। ठीक है, तो ये तो हमने एक्यूज कर दिया कि ये सब चैलेंजेस हैं इसके सामने, लेकिन इसके होने के फायदे भी तो हैं। क्यों? अब इसकी मेरिट्स क्या है बताओ? अगर विमेन्स आएंगी तो इसकी मेरिट्स क्या है? पहले तो हेल्थ और एजुकेशन के मामले में बेहतरी होगी। कैसे? लेट्स हैव अ लुक। हेल्थ एस्पेक्ट्स विल बी इंप्रूव्ड, इंप्रूवमेंट, हेल्थ एस्पेक्ट विल बी इंप्रूव्ड। ये कैसे होगा? हेल्थ एस्पेक्ट कैसे इंप्रूव होंगे? डू यू नो आशा वर्कर्स एक्रेडिटेड सोशल हेल्थ एक्टिविस्ट, इनका क्या है? प्रमोशन ऑफ इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी। सो वेन विमेन मेंबर्स आर देयर इन पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, दे विल आशा वर्कर्स विल कोऑपरेट विथ दीज वर्कर्स। तो ये अच्छा होगा ना। ये इससे क्या होगा, आशा वर्कर्स के साथ अगर वो कोऑपरेट करेंगे तो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट एंड मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट विल बी रिड्यूस्ड, इजंट इट? समस्या है ना भारत में ये, तो अगर महिलाएं होंगी तो बेहतर तरीके से एड्रेस हो पाएगा। ठीक है, और भी ANM, ऑक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफ्स, सुना है ये सब? Yes, बताया मैंने, ऑक्सिलरी नर्सिंग मिडवाइफ्स, ये काम क्या करते हैं? हेल्थ अवेयरनेस, देयर वर्क इज हेल्थ अवेयरनेस। तो ये जो ANM के लोग हैं, ये इनके साथ बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट इज सर्व शिक्षा एंड प्रौढ़ शिक्षा।
तीन चीजों में फायदा होगा, मिड डे मील बिकॉज विमेन्स आर वेल नोन टू दी न्यूट्रिएंट फूड आइटम्स जो पंचायत, देखो जैसे पुरुष घर में तो खाना बनाते नहीं मोस्टली, तो महिलाएं जान रही हैं कि कौन सी चीज़ें ज़्यादा न्यूट्रिएंट हैं, कौन सी चीज़ें बच्चों को कब देनी चाहिए, है ना। अब वो जो मान लो मेल मेंबर बना रहा है तो पता नहीं उसमें क्या मिला है, इसीलिए मिड डे मील वाला ज़्यादा मामले में महिलाएं हैं हर जगह पे, वो बताती रहती है कैसे। अब इसमें ये एक्सक्यूज़ नहीं चलेगा कि सारे बढ़िया शेफ मेल होते हैं, ये क्या बात हुई, नीड भी तो समझनी होगी। हाँ ठीक बात है। और ये प्रौढ़ शिक्षा और फिर सर्व शिक्षा ज़्यादा सफल हुआ है जब विमेन्स मेंबर्स इंक्लूड हुई है। नहीं, इफ यू कंपेयर आफ्टर 1992, इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग टू सी एडवांसमेंट इन टर्म्स ऑफ दिस हेल्थ। अब इससे न्यूट्रिशनल वैल्यू भी तो बढ़ेगी ना, और लिटरेसी भी सुधरेगा। ये जो स्कूलों में ड्रॉप आउट रेट विल बी क्या होगा, रिड्यूस्ड। ड्रॉप आउट किसका हो रहा है, फीमेल का ज़्यादा हो रहा है क्या, फीमेल चाइल्ड इनका ड्रॉप आउट ज़्यादा हो रहा है, फीमेल चाइल्ड जो रेशियो ड्रॉप आउट ज़्यादा हो रहा है, इजंट इट। ठीक है, तो दैट इज़ दी स्टोरी। ये मेरिट्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट इज और क्या मेरिट दिख रही है। देखो अगर इसमें कुछ पढ़ी लिखी महिलाएं भी आई हैं, जैसे हम न्यूज़ सुनते रहते हैं कि MBA, दोज हु क्लियर्ड MBA एंड आर्किटेक्ट्स आर टेकिंग पार्ट इन दी पंचायती राज इलेक्शन, नहीं प्रधान बन गई और ऐसा आता रहता है ना। तो जब यूथ इसमें इंक्लूड होंगी, यूथ मतलब यंग विमेंस ऑल्सो, और ये कैसी हैं, एडुकेटेड, सेल्फ डिपेंडेंट ऑल्सो टेकिंग पार्ट इन PRIs विल एनहांस ओवरऑल पार्टिसिपेशन, इजंट इट, विल एनहांस ओवरऑल पार्टिसिपेशन में वृद्धि होगी, जो ओवरऑल पार्टिसिपेशन है उसमें वृद्धि हो जाएगी, विल एनहांस ओवरऑल पार्टिसिपेशन। पढ़ी लिखी और आत्मनिर्भर महिलाएं भी इसमें भाग ले रही हैं, तो ओवरऑल पार्टिसिपेशन बेहतर होगी, और हुई भी है। फिर इससे क्या हो रहा है कि एक तरीके से देखो तो डिजिटलाइजेशन फ्रेंडली माहौल में विमेन एम्पावरमेंट अच्छे से संभव है। नहीं, वो जैसे महिलाएं हैं तो वो जो पढ़ी लिखी हैं वो आ रही हैं, तो उससे क्या हो रहा है, डिजिटल फ्रेंडली हैं। तो भारत का जो डिजिटलाइज इंडिया का कैंपेन है वो भी कहीं ना कहीं, देखो उनके पास इंटरनेट है तो दिखा सकती है ना कि क्या क्या काम हो रहा है, कैसे हो रहा है। ठीक है, तो इससे और भी फायदा हुआ है, कई चीज़ें बढ़ी हैं, जैसे ऑनेस्टी, इंटेग्रिटी, कोऑर्डिनेशन, कोऑपरेशन, ट्रांसपेरेंसी, विजिलेंस, ये सब बढ़ा है क्या एट द ग्रास रूट लेवल ड्यू टू विमेन्स पार्टिसिपेशन, क्योंकि विमेन ऐसा माना जाता है कि जनरली दे आर नॉट प्रोन टू करप्शन। मैंने अगर मान लो 10 में से 6 अगर मेल करप्ट हैं तो उसमें से 2-3 ही विमेन दिखाई देंगी, तो रेशियो कम है, तो ऐसा देखा जा रहा है। ठीक है,
नेक्स्ट इसका क्या मेरिट दिखा है? विमेन्स अगर आएंगी वहां पे तो क्या दिख रहा है? पॉलिटिकल एक्टिविज्म बढ़ा है विमेन्स के आने से। जो 50% आबादी है वो पॉलिटिकली एक्टिव हो रही है, तो ये अच्छी बात है ना लोकतंत्र के लिए। इंक्रीज इन पॉलिटिकल एक्टिविज्म, और इससे क्या होगा? स्ट्रेंथन डेमोक्रेसी, इससे लोकतंत्र मजबूत हुआ है। स्ट्रेंथन डेमोक्रेसी, ठीक है। इससे एक और फायदा हुआ है, ये जो MDG और SDG गोल्स हैं, SDG गोल्स हैं, ये भी तो अचीव हो रहे हैं ना। लिटरेसी, हेल्थ वाले, मैटरनल मॉर्टेलिटी रेशियो और जो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है उसको कम करने की बातें हो रही हैं। क्यों? हाइजीन की बातें हो रही हैं, ठीक है, स्टारवेशन को खत्म करने की बातें हो रही हैं। तो आर यू गेटिंग व्हाट आई एम ट्राइंग टू से? व्हेन विमेन्स, देर इज अ सेवरल चैलेंज टू स्ट्रेंथन और एम्पावर विमेन इन दी पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस, एंड वी हैव अ डिस्कशन, एंड दीज आर दी मेरिट्स ऑफ व्हेन विमेन्स इंक्लूडेड इन पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, देन एनहेंस्ड वैल्यू ऑफ पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, इन मामलों में गुणात्मकता में वृद्धि हुई है, ठीक है, समझ रहे हो। ओवरऑल मान लो एक कंक्लूजन लिखना हो तो क्या लिख लेंगे? कंक्लूजन क्या होना चाहिए? कि अभी भी बहुत कुछ किया जाना बाकी है। क्यों? इन सब के बावजूद भी अभी भी भुखमरी, अशिक्षा, अलगाव, भेदभाव, ये सब बाकी है, और अभी भी बहुत सारी महिलाएं अधिकार से वंचित हैं। तो जब तक आम महिलाओं को खुद ऐसा एहसास नहीं होगा कि यह व्यवस्था उनके फायदे के लिए है, तब तक हम उस लक्ष्यों को पूर्ण रूप से नहीं पा सकते हैं जो संविधान में लिखे गए हैं, समझ रहे हो। तो हमने फिर से एक उसमें डाल दिया क्लॉज कि अभी सारा कुछ हुआ नहीं है। डिस्पाइट ऑल दीज अचीवमेंट्स, we have to deal with remaining poverty, hunger, gender discrimination, alienation, a collective strategy required for the actual women empowerment, ठीक है, for the actual women empowerment, that is the moral of the story, यही हो गया, ठीक है। तो विमेन्स की जो बातें थी वो समझ में आ गई, ठीक है, लिख लोगे आप? तो ये तो हो गया हमारा ये सवाल। अब अगर ये पूछा जाए कि व्हाट इज द रोल ऑफ पंचायती राज इंस्टीट्यूशन टू स्ट्रेंथन डेमोक्रेसी, तो बड़ा आसान है। इफ यू नो आर्टिकल 243B, 243C, 243D, क्यों? अगर ये सब पता है तो लिख लोगे क्या? नहीं लिख लोगे?
यहाँ लिखा गया कि पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस होना चाहिए और थ्री टायर कहाँ पे होगा, 20 मिलियन पॉपुलेशन के एवब होगा तो ठीक है। यहाँ लिखा है कि 5 ईयर में इलेक्शन होना चाहिए, टर्म कितना होगा, 5 ईयर में इलेक्शन होना चाहिए, पहले भी हो सकता है ठीक है। यहाँ पे रिजर्वेशन की बात की गई है, क्यों, फिर कहा गया कि 243E कि अगर प्रीमेच्योर डिसोल्यूशन हो देन इलेक्शन विद इन 6 मंथ, इजंट इट, इलेक्शन विद इन 6 मंथ्स लिखा गया है ना, ये सब 6 माह में इलेक्शन कराया जाए, बताया मैंने। तो अगर ये चीज़ें याद हैं, और देखो सेपरेट क्या किया गया है, सेपरेट स्टेट इलेक्शन कमीशन बनाई गई है, नहीं ये भी तो 73rd वाले में था ना, कमीशन एंड सेपरेट फाइनेंस कमीशन ये भी है कि नहीं, तो ये भी तो 73rd वाले में प्रोविजन दिया गया है, ये भी तो 73rd वाले में प्रोविजन दिया गया है ठीक है। तो ये पूरी की पूरी आइडियोलॉजी यहां पे दिखाई दे रही है ठीक है। तो क्या इसको फ्रेम कर लोगे यहां पे, ठीक है। अब स्ट्रेंथनिंग कैसे हो रहा है, क्योंकि देखो हर चीज क्या कर दिया गया, यही है कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी एंड इट इज मैंडेटरी एक्सेप्ट ट्राइबल बेल्ट ट्राइबल स्टेट्स नागालैंड मिजोरम मेघालय ठीक है। वहां पे क्या लगता है, पंचायती राज एक्सटेंशन टू ट्राइबल एरियाज या ऐसे शेड्यूल्ड एरियाज, पंचायती राज ये भी बताया होगा, एक्सटेंशन टू शेड्यूल्ड एरियाज ये कहां पे लगेगा, ट्राइबल वाले में, बट फॉर दी नॉर्मल अफेयर्स इट इज दी कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी ऑफ पंचायती राज स्कीम ठीक है। yes, समझ गए। तो अब जरा प्रश्न देखो, क्वेश्चंस देखो समझ में आ रहा है क्या।